दोपहर से लेकर मैं ट्रेन में हूँ। तो अब मैं ये देखो बाहर का नज़ारा, ये बाहर का नज़ारा, ये देखो कितनी स्पीड में चल रही है ट्रेन। हम ट्रेन में हैं अभी। तो हमने साबरमती पहुँचना है, फिर वहाँ से हमको गुजरात जाना, फिर गुजरात पहुँच जाएंगे हम। तो आज की हमारी टिकट थी। तो अब मैं पूरी ट्रेन है। तो मैंने थोड़ा कंबल लिया, ये देखो कंबल वहाँ पे, वो कंबल बढ़िया अभी। तो ये है देखो, ये दिखाया था, ये देखो इतने सारे हैं। ये देखो, तो ये खाऊंगा, इसके बाद मैं ये खा दिया है मैंने। सारा जूम करके दिखाता हूँ। तो आपने देख लिया होगा। तो वहाँ पे पीछे वॉशरूम था, वहाँ पे हम गलत डिब्बे में चढ़ गए। तो अब हमको पता चला था कि कौन से डिब्बे पे चढ़े हैं हम। उम्र होता ही है। तो हम 3 o'clock से यहाँ पे आए हैं। तो अब हम आप यहाँ पे पहुँच गए हैं। देखो ट्रेन जा रही है, देखो ट्रेन जा रही है, ट्रेन चली गई। तो अब हम आपको बाहर का बताते हैं नज़ारा। ये देखो बाहर का नज़ारा, कितना सुनसान जगह है। वहाँ पे आदमी अंकल खड़े हैं, वहाँ पे लाइट जल रही है, वहाँ पे टैंकर है पानी का, वहाँ पे घर बना है, वहाँ पे एक छोटा सा घर है। वहाँ पे लाइट्स लगी हैं, वहाँ पे कोई रोड होगा शायद, वहाँ पे कुछ घर सा है, वहाँ पे स्टेशन है। तो अब वहाँ पे बहुत सारे घर हैं। तो कहाँ पे पहुँचे हम? तो गाइस हम पहुँचे टप्पर। ये देखो टप्पर, वो देखो टप्पर है, सारा टप्पर स्टेशन है। वो देखो, ये भी अभी टप्पर है। वहाँ पे वो लगा है नारियल का पेड़, एक दिन पहले किए थे। तो हमने देखे थे। आज हमारे साथ बहुत बड़ा प्रैंक हो गया। मैं अपने पापा के साथ लेने गया था। फिर हम ट्रेन चल पड़ी। हमने सोचा था 4 o'clock, हमने सोचा 15 मिनट्स चलनी थी, पर वो हमें लगा था 50 मिनट्स रुके, पर खाना ऑर्डर पर ये 5 मिनट रुकी। तो फिर ये हमारे साथ, फिर हम फिर नीचे लेके अंकल ने पकड़ा है। फिर हम
निकाली है। अभी हमारी ट्रेन अम्बाला पहुंची है। अभी यहाँ पे मैं बहुत इंजॉय कर रहा हूँ, तो आप भी आना कभी यहाँ पे। तुमको पागलपंती कर रहे हो, इतनी बार बोल दिया। बोल रहा हूँ करवा दो पेमेंट उसका। आज तुम खाना भेजो तो खाना तुम्हारे पीछे पीछे मैं तो ये देखो जो स्टेशन का टाइम है, जब मैं यहाँ पर खड़ा हूँ ऑर्डर ले आओ। वो टेस्टी है। आप यहाँ पे आकर ट्रेन जा रही है। सर मैं बोल रहा हूँ 75। तो गाइस बच्चे ट्रेन में मस्ती करते हुए नजर आ रहे हैं। ऊपर था तो मुझे इतना डर लगने लग पड़ा, फिर वापस आ गया। मैं अपने पापा के साथ ऊपर जाऊंगा, डर लग रहा था। मैं ऊपर वाली सीट पे बैठा था, मुझे बहुत डर लग गया। मैं तो नीचे ही उतर गया, इतनी एंजॉय थी। लाइट दिला दो, खिला दो, तो बंद कर दो। खिला दो। कौन सा है? कुरुक्षेत्र आ गया। अब यहाँ पे रुकेगी। कुरुक्षेत्र में, कुरुक्षेत्र लोग बैठे हैं। अरे अब बहुत भीड़ लगी थोड़ी। यहाँ पे तो गाइस यहाँ पे बहुत भीड़ है, थोड़ी सी भीड़ है यहाँ पे। ओह वाह, वो देखो गाइस कितना अच्छा है। बहुत अंदर पार्क बनाया था। मैंने सभी लोग अपने ट्रेन का वेट करने नजर आ रहे हैं, वेट करते हुए नजर आ रहे हैं। मतलब ये है कुरुक्षेत्र का रेलवे स्टेशन। तो यहाँ पे कृष्णा ने अर्जुन को उचित ज्ञान दिया था। यहाँ पे महाभारत का युद्ध हुआ था। बाकी मैं आपको जाता जाता दिखा दूंगा कल को। तब तक के लिए बाय बाय। तो गाइस आज के लिए इतना ही, बाकी मैं आपको कल बताऊंगा। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। ट्रेन जा रही है। सर मैं बोल रहा हूँ 75। खाना